दोस्तों बहुत लोग का मानना होता है कि भाई वो मेरे को बोलते हैं कि भाई देखो ना यार कि मैं कितना भी अच्छा रास्ता पे क्यों ना चलूँ, मेरी बाइक माइलेज निकाल के देती ही नहीं है भाई। कितना भी 4 लाइन पे चलूँ, मैं हाईवे पे चलूँ, कोई भी माइलेज निकाल के नहीं देती है। तो गाइस मैं इसमें एक ही चीज़ बोलना चाहूँगा उन लोगों को जिनके साथ ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है कि भाई देखो, जब भी लॉन्ग राइड पे रहो या फिर कुछ अच्छा रोड आए, सिंपल सा फॉर्मूला है वो आपको फॉलो करना पड़ेगा कि जो स्पीड लिमिट रहेगा वो एकदम एक्यूरेट होना चाहिए। मतलब कि तुम 80 to 80 चल रहे हो, 70 तो 70 चलो, 60 हो तो 60 में चलो। उसमें क्या होता है कि जो माइलेज का परफॉर्मेंस होता है ना वो बूस्ट हो जाता है। और बार बार फ्रंट ब्रेक, रेयर ब्रेक और क्लच का बेवजह इस्तेमाल मत करो, इससे परफॉर्मेंस बिगड़ जाता है और बाइक माइलेज वैसे नहीं देने वाली भाई।